असल मई नज़ मोहम्मद ने फरीदी एंड यू आर वाचिंग द जर्नी विद मिज़ान तो मिज़ानियन आज का जो टॉपिक है बड़ा अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए उन तमाम आ, मेरे दोस्तों के लिए जो कि किसी कंपनी के अंदर काम करते हैं किसी आ, फर्म के अंदर काम करते हैं प्राइवेट के अंदर करते हैं गवर्नमेंट के अंदर करते हैं सेमी गवर्नमेंट के अंदर करते हैं तो मैं आज आप लोगों को ट्रेनिंग देने जा रहा हूँ कि कोटेशन की कि, कि किस तरीके से कोटेशन बनाते हैं कोटेशन बनाने का जो मकसद होता है सिर्फ उसकी वजह सिर्फ यही है कि वो अपने अकाउंट्स डिपार्टमेंट के साथ या अपनी मैनेजमेंट के साथ बात करेंगे कि एक जो बिज़नेस करना चाह रहे हैं उसके ऊपर इतना खर्चा आएगा ये प्रपोजल है तो उसके आज ट्रेनिंग करेंगे कौन से फार्मूले इस्तेमाल होते हैं कौन सी चीज़ें इसमें ज़रूरी होती हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे तो ये सारा काम जो है एक्सेल के ऊपर ही हम करेंगे तो मूव करते हैं जी हम अपने लेक्चर की तरफ जो फॉर्मेटिंग है वो हम एक्सेल के ऊपर करेंगे क्योंकि हमने इसके अंदर फार्मूला यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले आपने एक्सेल की एक नई शीट ओपन करनी है वर्कशीट ओपन करने के साथ ही आप सबसे पहले पेज लेआउट के अंदर जाएंगे और वहाँ पे पेज का साइज़ आप मंतख करेंगे ए फोर का साइज़ या लेटर साइज़ तो जैसे ही आप साइज़ के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज जो है शो हो जाएंगे अगर आप छोटा करके देखेंगे तो ये हमारे पास जो छोटी छोटी लाइन आपको नजर आ रही है ये बेसिकली क्या है कि आपको एक पेज शो करवा रही है तो आप फिजिकली किसी को देते हैं, वो आपके लेटर पैड के ऊपर है कंपनी का जो लेटर पैड है आप उसके ऊपर प्रिंट करके देंगे दूसरी किसी को सॉफ्ट कॉपी भेजना चाहते हैं बाय मेल और पीडीएफ के अंदर कैसे कन्वर्ट करते हैं वो भी बात करेंगे आपने ए फोर साइज लिया उसके बाद डायरेक्टली आपने सेल्स को सिलेक्ट करना है जितने भी सेल्स फर्स्ट वाले आपके पास हैं तो मैंने तीन रो जो है वो पकड़ी है होम मेन्यू के अंदर गए और मर्ज सेल्स के ऊपर क्लिक कर फिल कलर आपने लेना है तो ये मैंने ब्लू कलर का फिल कलर ले लिया नेक्स्ट आपने जाना है जी इंसर्ट के अंदर और वर्ड आर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे जो डिजाइन आपको चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे और अपनी कंपनी का नेम लिखेंगे जैसे आपके सामने साइज छोटा किया और इसे पकड़ के मैंने जो मैंने मर्ज सेल किया था उसके ऊपर क्लिक कर दिया दोबारा फिर आप इंसर्ट के अंदर जाएंगे पिक्चर के ऊपर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपके पास एक मेन्यू ओपन होगा उस मेन्यू में से आपने पिक्चर को सिलेक्ट करना है जो आपका लोगो होगा कंपनी का उसे इंसर्ट करें और उसका साइज छोटा करके इस जगह पे एडजस्ट कर दूंगा एक रो है उसे सिलेक्ट करना है और मर्ज के ऊपर क्लिक कर देना है और इसमें आप लिखेंगे कोटेशन कोटेशन लिखने के साथ ही आपने इसे बोल्ड कर देना है और अंडरलाइन कर लेंगे आप नेक्स्ट जो काम है आपने बिल टू किसके लिए आप कोटेशन रेडी कर रहे हो आपने उसका नेम लिखना है कंपनी का जस्ट इंटर का बटन प्रेस करके इसके अंदर नेम लिखेंगे तो डेट वगैरह लिखने के साथ कोटेशन का नंबर लिखने के साथ इसकी फॉर्मेटिंग करेंगे फॉर्मेटिंग करने के लिए जस्ट आप इसको पकड़े और इसे आप थोड़ा सा अटैलिक कर दें और बोल्ड कर दें नेक्स्ट इसके अंदर आपने काम करना है वो बहुत ही मजेदार है वो काम किस तरीके से इसके अंदर फार्मूला लगाएंगे डेट आपने वो नहीं लिखनी डेट आज की लिखनी है तो जस्ट मैनुअल नहीं लिखेंगे आप इसके अंदर फार्मूला लगाएंगे जैसे मैंने फार्मूला रेडी करने के लिए सबसे पहले इक्वल का साइन उसके बाद आपने लिखना है टू डेट और ब्रैकेट को ऑन करेंगे ऑफ करेंगे और इंटर का बटन प्रेस करेंगे तो आज की जो डेट होगी वो यहां पे मैंशन हो जाएगी कोटेशन का नंबर आपने जो लिखना था वो आप अपने पास से लिखेंगे जो आपके पास पहले है जो आपके सिस्टम के अंदर ऑलरेडी आ गई हुई है तो जैसे मैंने यहाँ पे कोटेशन का नंबर लिख दिया कस्टमर का आईडी कस्टमर का जो अकाउंट आपके पास है वो आप मेंशन करेंगे यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे नाइन्टी टू प्रेस कर दिया नेक्स्ट जो टर्म्स है टर्म्स और कंडीशन आपने लिखनी है टर्म्स और कंडीशन के साथ ही आपका काम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा एक टेबल बनाने का तो टेबल किस तरीके से बनाएंगे उसकी बात करेंगे क्या क्या चीज़ें उसमें होनी है आपको तीन कॉलम चाहिए कॉलम क्या करना है सबसे पहले सीरियल नंबर, डिस्क्रिप्शन और अमाउंट डिस्क्रिप्शन वाले जो सेल है, है। उसको आपने सभी को पकड़ना छह कॉलम को पकड़ के आपने इसे मर्ज कर लेना है सिक्स कॉलम को मैंने मर्ज कर दिया सीरियल नंबर आपने लिखा वन लिखने के साथ ही मैंने कहा था कॉर्नर पे है प्लस का साइन बनेगा तो टेन आपने यहाँ पे जो हमारी रोज है वो आपने ड्रैग कर दिए नंबर नेक्स्ट आप डिस्क्रिप्शन के नीचे वाली सेल को सेल को दोबारा पकड़ेंगे मर्च करेंगे और इसे आपने ड्रैग कर देना है नीचे वाली साइड पे टेन तक सभी को मैंने पकड़ा इसके ऊपर मैंने बॉर्डर अप्लाई करना है होम के अंदर जाके आल बॉर्डर के ऊपर क्लिक करूंगा तो अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे बॉर्डर मैंने अप्लाई कर दी है जो सेल अमाउंट के अंदर लिखे हुए हैं सभी को आपने पकड़ के जो बॉर्डर है इसे खत्म कर देना है जस्ट आप बॉर्डर इसके ऊपर आउटसाइड पे लगाएंगे जैसे मैंने यहाँ पे लगा दिया तो ये आप देखेंगे तो इसके अंदर बॉर्डर आपको नजर नहीं आएगा अब इसके अंदर हम थोड़ा सा डाटा लिखेंगे किस चीज की हम बिजनेस कर रहे हैं कोटेशन बनाने की तो वो हम इसके अंदर डाटा पुट करेंगे डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद आपने इसकी अमाउंट जो है वो मैंशन करनी है जैसे एच डी कैम है वो हम फोर थाउजेंड लिखेंगे अब फोर थाउजेंड लिख दिया लेकिन ये रुपीज है द्रम है डॉलर है क्या है तो उसके लिए आपको क्या करना है आपने जाना है नंबर के साइन के ऊपर और मोर अकाउंटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक बॉक्स ओपन होगा एक मेन्यू बॉक्स ओपन होगा इस मेन्यू बॉक्स के अंदर जितनी भी करेंसी होती है उसके साइंस यहां पे आएंगे जैसे आप रुपीज के अंदर करेंगे तो रुपीज लिख सकते हैं जैसे अकाउंटिंग है जैसे मैंने आर लिखा तो ये पीके मेरे पास आ गया जी तो पीके भी कर सकते हैं लेकिन हम यहाँ पे ए कर रहे हैं ध्रम कर रहे हैं तो हम इसे क्या करेंगे ओके का बटन प्रेस करेंगे तो ये आपके सामने साइन आ गया ध्रम का तो ऐसे ही आपने सभी के ऊपर ड्रैग कर देना है और जो बाकी अमाउंट आएगी उसे आपने डिलीट कर देना है तो हम वन बाय वन जब लिखेंगे प्राइस जो है ऑटोमेटिकली ए डी साथ मेंशन होता जाएगा तो यहाँ पे तो मैंने पूरी प्राइस जो है वो मेंशन कर दी हुई है जितनी भी मेरे पास डिस्क्रिप्शन uh, लिखी हुई थी सभी के मैंने प्राइस वन बाई वन लिख दी हुई है अब टोटल हमको चाहिए तो टोटल अमाउंट हमारे पास क्या नहीं चाहिए वो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे उसके बाद अगर इसके ऊपर वैट अप्लाई है कितने परसेंट वैट है आप यहाँ पे मेंशन करेंगे फाइव परसेंट है या टेन परसेंट है अगर टैक्स है तो टैक्स यहाँ पे मैंशन करेंगे इसके अंदर फार्मूले लगने तो लगने से पहले इसके ऊपर हम बॉर्डर अप्लाई करते हैं बॉर्डर बॉर्डर हमने अप्लाई कर दिया और नेक्स्ट अमाउंट अब अमाउंट चाहिए तो आपने टोटल करना है तो टोटल करने के लिए मैंने एक फार्मूला बताया था कि जैसे हम कैलकुलेटर को पकड़ेंगे तो वन बाय वन जमा करते जाएंगे इसी तरह हम यहाँ पे लिखेंगे सम और एक एक को पकड़ के कॉमे के साथ सेपरेट करते जाएंगे तो आपका ये फार्मूला ब्रैकेट लास्ट पे बंद करेंगे तो ये प्लस आ जाएगा टोटल आपका जमा हो जाएगा लेकिन एक आसान तरीका इससे भी है कि आप जस्ट क्या करेंगे इक्वल का साइन सम लिखेंगे ब्रैकेट ऑन और सभी को ड्रैग कर देंगे जितनी अमाउंट इसके अंदर आएगी वो टोटल आपका बन जाएगा अब वैट अप्लाई करना है तो वैट के लिए फाइव परसेंट है तो इक्वल का साइन करेंगे वैट आपको चाहिए इस अमाउंट का तो आप इधर करेंगे इन टू फाइव परसेंट है तो हम यहाँ पे फाइव और सात परसेंट मैंशन करेंगे तो ये आपका फार्मूला इतना आपका टैक्स इसके ऊपर लगेगा डिस्काउंट आप जितना भी देना चाहते हैं टोटल कोटेशन के ऊपर देंगे जैसे मैंने यहाँ पे फाइव हंड्रेड लिख दिया है तो टोटल अमाउंट आपके पास क्या है जी टोटल अमाउंट ये है कि ये दोनों को हम जमा करेंगे और डिस्काउंट वाली को माइनस करेंगे तो तरीका सेम है आप इक्वल का साइन यहाँ पे आप सम लिख दें दोनों को पहले प्लस करना है ब्रैकेट को बंद करना है और माइनस आपको ये डिस्काउंट करना है इंटर का बटन प्रेस करेंगे तो आपका जो बैलेंस है वो यहाँ पे शो हो जाएगा तो हमारा फार्मूला कंप्लीट हो जाएगा फाउंड स्टाइल के अंदर एरियल ब्लैक की टैलिक के साथ करेंगे और बोल्ड करेंगे अब एक काम कीजिएगा एक बहुत ही अच्छी ऑप्शन है आप जस्ट फॉर्मेट पेंटर के अंदर जाएंगे क्लिक करेंगे इसको हमने कॉपी किया जिस जिसके ऊपर अप्लाई करेंगे वो सेम वैसा ही बनता जाएगा जैसे ये आ गया हमारे पास अमाउंट जो लिखी हुई है पूरी अमाउंट को पकड़ेंगे आप और इसे भी आपने बोल्ड कर देना कलर चेंज करना है तो आप यहाँ पे कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे रेड कलर कर दिया इसको फॉर्मेटिंग करने के लिए आप थोड़ा सा इन तीन सेल्स को पकड़ें और इसके ऊपर बॉर्डर अप्लाई करें सीरियल नंबर डिस्क्रिप्शन को पकड़ के सबसे पहले इसे सेंटर के अंदर करें और इसके ऊपर आपने कलर अप्लाई करना है जैसे इस जगह पे मैं ब्लैक कलर कर रहा हूं और वो आपने वाइट कलर वो आपने वाइट कलर कर देना है जो टोटल अमाउंट आपकी आई है उसे भी सेम आपने यही काम करना है शेड ब्लैक व्हाइट तो ये आपके सामने रेडी हो चुकी है अब हम इसको देखेंगे कि ये हमारा प्रिंट कैसा शो होगा तो अगर आप इसी पेज के अंदर देखना चाहते हैं तो आपने जाना है व्यू के अंदर और ग्राइडलाइन को आपने ख़त्म कर देना है तो ये पेज आपका ऐसा शो होगा अगर आप प्रिंट देखना चाहते हैं तो आपने जाना है ऑफिस बटन के अंदर और प्रिंट प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो प्रिंट जब लेंगे तो ये आपकी कोटेशन इस तरह से शो होगी नेक्स्ट एक काम है इसको आप प्रिंट करना है आपने तो प्रिंट करने के लिए जस्ट आप प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे और ये आपका जो डाटा है वो प्रिंटर का नेम आएगा और आप इसे प्रिंट कर लेंगे दूसरा तरीका इसका यह है कि अगर आप इसको ई करना चाहते हैं तो पी में कन्वर्ट करना है पी के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की जरूरत होगी तो सॉफ्टवेयर आपने पहले गूगल करने का तरीका बता देता हूँ उसका नेम है क्यूड पी डी एफ ये क्यूड पी राइटर है आप इसको डाउनलोड कर लेंगे और अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करेंगे डाउनलोड करने के बाद और इंस्टॉल करने के बाद जब आप प्रिंट की ऑप्शन पे जाएंगे तो इस जगह पे नेम जो है आपको आएगा क्यूड पी राइटर आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेन्यू के ऊपर आपके पास आ गया जी इसको आपसे पूछते हैं कि किस जगह पे सेव करना है मैंने डेस्कटॉप के ऊपर इसे सेव करना है यहाँ पे उसका नेम दे देता हूँ रेशन 92 सेव करूँगा तो सेव करने के बाद मैंने इस फाइल को ओपन किया है अगर आप इसको देखेंगे तो आपका प्रीव्यू पीडीएफ के अंदर आप इसको आएगा तो आप इसको किसी को भी अटैच करके व्हाट्सएप कर सकते हैं मेल कर सकते हैं तो ये सारा काम आपने इस तरीके से करना है और उम्मीद है जी आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए प्रोफेशन वर्क सीखने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजम करें ताकि मैं आप लोगों को वो चीज़ें बताऊँगा जो कि प्रैक्टिकल मैंने की हैं और प्रैक्टिकल आपको लाइफ में ज़रूरत पड़ेगी थैंक यू जी अल्लाह हाफिज़